आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं अपने CPU का, जो कि पहले बॉक्स किए थे। कल हमने इसमें 2 TB का एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगाया था, तो मैंने सोचा कि बाकी सारे स्पेक्स भी बता दूँ CPU का एक बार। और कितना 1 साल पहले लिया था मैंने, लास्ट ईयर जुलाई में, और अभी अगस्त है। तो लास्ट ईयर का टोटल बजट और एक एक कंपोनेंट का पूरा मैं आपको बता दूंगा ये ब्लॉग में। तो मेरा CPU, अब इसको अच्छा उल्टा है। पहले वो खुला ताकि डायरेक्ट सीधा करके और कुछ करना हो। तो इसमें आप इधर देख सकते हैं 3 फैंस लगे हुए 120 mm के एग्जॉस्ट आउट करने के लिए। RGB फैंस है ये। और ऊपर भी, इधर ऊपर भी हम 2 520 mm या फिर 3 120 mm के फैंस लगा सकते हैं। और पीछे भी एक स्लॉट है इसमें फैन लगाने का। ये है Antec DF500 RGB, डार्क फ्लीट है। तो इसका कॉस्ट मैं इधर नीचे लिंक में दे दूंगा। इसमें हमने लगाया है AMD का Ryzen 7 प्रोसेसर, ये आप देख सकते हो, Ryzen 7 3700X। तो ये इसका मदरबोर्ड है Asus Gigabyte का Asus Elite B450। इसमें 4 हार्ड डिस्क, ग्राफिक कार्ड, 2 ग्राफिक कार्ड और 32 GB रैम तक सपोर्ट करता है। और ये जो हमारा AMD का प्रोसेसर है, इसमें भी RGB लाइटिंग है। और मेन है हमारा जो GeForce का RTX का ग्राफिक कार्ड है, RTX 2060 है GeForce का, Galax कंपनी का। तो ये RTX सीरीज़ का फर्स्ट वर्जन है, सेकंड जनरेशन का फर्स्ट वर्जन है 2060। और फिर हमारा जो मेन पावर बॉक्स है, जो पूरे मदरबोर्ड को सप्लाई देता है, वो हमारा गीगाबाइट का ही है, B700H। तो ये 80+ ब्रोंज है, ये ब्रोंज कोटेड है पूरे इसके वायर्स और एवरीथिंग। एंड इसमें हमने लगाया है 16 GB का 32 MHz रैम, वेंजेंस कंपनी का। एक्चुअली कॉर्सियर कंपनी का है, वेंजेंस मॉडल नेम है इसका। और इसमें लगा हुआ है इंटेल का SSD 512 GB का। ये इंटेल का सबसे बेस्ट SSD है। एंड ऑन कंपैरिजन टू सैमसंग ये वाला अच्छा लगा था, तो हमने ये वाला लगाया। एंड और इसमें 2 पहले तो एक हार्ड डिस्क लगा हुआ था पहले 2 TB का,
और कल हमने और एक लगाया। दोनों सीगेट बैराकूडा के हैं और दोनों का RPM 7200 mAh इसके अंदर है। 7200 RPM के हैं दोनों। और इसमें और 3 रैम स्लॉट्स खाली है और हार्ड डिस्क भी इंटरनल हार्ड डिस्क और भी 4 लगा सकते हैं ये मदरबोर्ड में। और हमने पीसी के साथ एक यूपीएस भी लिया था, लेजेंड 1000 का यूपीएस। ये 1000 वाट्स का यूपीएस है। ये हमें पड़ रहा था 4000 रुपये। बाकी चीज़ों के मैं आपको रेट अभी नीचे दे दूंगा वीडियो के नीचे। तो अभी इसको सेटअप करना पड़ेगा। कल हमने हार्ड डिस्क लगा के आया था जैसे मैंने बोला था अभी। तो अभी सेटअप करके मैं आपको इसका RGB लाइटिंग दिखाता हूँ। सबसे अच्छा पार्ट तो अनबॉक्सिंग ये चिपका है, ये निकालना पड़ेगा ना? नहीं उसके पीछे अरे ऊपर से निकालना। ठीक है, नहीं लोगों के ले रहे हैं। ये चिपका हुआ है, OCD हो रहा है और कुछ नहीं। अभी नया नया दिख रहा है बे, इससे पहले तक नहीं दिख रहा था नया। तो यही है हमारा लेजेंड का माइक्रोटेक लेजेंड यूपीएस 1000 वाट्स का। तो अब करते हैं हम ऑन।